सोशल मीडिया ने अपॉर्चुनिटीज़ की एक नई दुनिया को जन्म दिया है जहां टैलेंटेड और तखलीकी सलाहियतों से भरपूर नौजवान नस्ल उभर कर सामने आती है कॉमेडी स्किट्स ट्रेवल फैशन और कुकिंग वीडियो से लेकर पॉलिटिकल और सोशल कमेंट्री तक पाकिस्तान के डिजिटल स्टार्स क्लिक्स और व्यूज के जरिए दौलत शोहरत और असर रसूख हासिल करने का कोई मौका हाथ से नहीं जाने देते इसमें शोहरत भी है पैसा भी है और सभी इसको यूज़ सोशल मीडिया सोशल मीडिया मेरा अपना प्लेटफॉर्म है मैं खुद मालिक हूँ अगर आपके नाजरीन बैरून मुल्क हैं

जैसे ही खवतान पहचान बनाने लगती हैं, वो डॉक्सिंग बदनामी की मुनाजिम मुहिमात और डीप फेक पोर्नोग्राफी का निशाना बन जाती हैं। इस वीडियो में हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि क्या पाकिस्तान में ऑनलाइन कंटेंट क्रिएशन एक कारोबारी सनत के तौर पर काम कर सकती है पाकिस्तान एक ऐसा गुंजान आबाद मुल्क है जहां दो तिहाई आबादी 30 बरस से कम उम्र है और इसी सब रोजगार हासिल करना दिन ब दिन मुश्किल होता जा रहा है महंगाई पे काबू है और लाखों अफराद रोजगार के मौाक़े की तलाश में मुल्क छोड़ रहे हैं मगर जो लोग यही रुके हैं इनमें से बहुत से अपने मोबाइल फोन और एक रिंग लाइट के साथ नए करियर के तहक़ुब में है पाकिस्तान में कंटेंट क्रिएशन की सन्नत तेजी से फरोह पा रही है और इसके नाजरीन की तादाद बहुत बड़ी है पाकिस्तान 25 करोड़ से ज्यादा अफराद का घर है इनमें से 11 करोड़ 60 लाख अफरा ऑनलाइन हैं, और तकरीबन 6 करोड़ 70 लाख लोग सोशल मीडिया फीड्स पर रोजाना स्क्रॉल करते हैं जो कि फ्रांस या बरतानिया की मजमू आबादी के बराबर है ये शुमार सिर्फ पाकिस्तान के अंदर के हैं दुनिया भर में मौजूद लाखों पाकिस्तानी भी यही वीडियोज देखते हैं इसलिए ये कारोबार इंतहाई मुनाफे बख्श साबित हो रहा है सोशल मीडिया यूजर हूँ इसमें शहरत भी है पैसा भी है और सभी इसको यूज करते हैं तो मैं भी यूज़ करती हूँ यहाँ पे थ्री टाइप्स ऑफ जर्नलिस्ट आपको मिलेंगे एक एक वो जो रैंडम न्यूज को पब्लिश करते हैं एक वो जिन्हें न्यूज़ बनानी आती है और एक वो जो दोनों एंगल्स को साथ लेकर चलते हैं तो मेरे हिसाब से चैनल्स को वो पर्सन चाहिए जिसे मौके की मुनासबत से कंटेंट क्रिएट करना आता हो हम देखते हैं कि एक तो फ्रीडम हमें जॉब की होती है एक्सप्रेशन की फ्रीडम होती है दूसरा ये कि जो उसकी अर्निंग्स हैं वो एक कन्वेंशनल जॉब से बहुत अच्छी होती हैं ये खुश उम्मीदी एक नई सनत को जन्म दे रही है जहाँ लाहौर की डी जी इन्फिनट जैसी कंपनियाँ इन्फ्लुंसर्स के लिए स्टूडियोज कायम किए जा रही हैं ब्रांड्स को एजेंसी चाहिए जो उनकी ब्रांडिंग में हेल्प कर सके जो डिजिटल सोल्यूशन दे सके ऑल्सो उनको ऐसी भी एजेंसी भी चाहिए जो कंटेंट क्रिएट भी कर सके फिर उनको वो एजेंसी भी चाहिए जो मीडिया बाइंग कर सके उनके लिए जो इनफ्रेंसिस को ऑनबोर्ड कर सके के साथ वीडियोस बना सके सो so, इस तरह के बिजनेस पहले आई डोंट थिंक सो पाकिस्तान में कुछ था इट इज़ वन ऑफ इट्स डीजी इन्फिनिट पहले ही 10 टीवी चैनल्स और 50 इंफ्रादी कंटेंट क्रिएटर्स के साथ काम कर रही है ये कंपनी तखलीकारों को उनके मवाद के ज़रिए आमदनी कमाने में मदद दे रही है सोशल मीडिया इज एक्चुअली माय ओन सोशल मीडिया मेरा अपना प्लेटफॉर्म है मैं खुद मालिक हूँ और आमदनी डॉलरों में होती है रूपों में नहीं होना है तो उन्हें शामिल है नो डेट अमारा इज वन ऑफ मगर ये काम इतना आसान भी नहीं जितना सुनने में लगता है अपलोड किए गए हर मवाद को मुख्तलि प्लेटफॉर्म की रेगुलेशन को फॉलो करना पड़ता है या फिर पाबंदियों का सामना भी करना पड़ता है और फिर मोनिटाइज कंटेंट के बदले पाकिस्तान में पेमेंट्स वसूल करने में मसायल अलग हैं। टिकटॉक को पाकिस्तान में तकरीबन पाँच बार ब्लॉक किया जा चुका है और इसकी वजह इखलाक बाखता या काबिल ऐतराज मवाद या फाशी बताई गयी जो की काफी मोबम है पेपाल पाकिस्तान में काम नहीं करता और काबिल रसाई भी नहीं है। और जाहिर है इश्तेहार की आमदनी इस बात पर मुनसर होती है कि आपकी वीडियोस कौन देख रहा है और वो कहां से देख रहा है If your are based अगर आपके नाजरीन बैरून मुल्क ज्यादा तरक्की याफ्ता और बुलंद आमदनी वाले ममालिक तो कंपनियों की इश्तिहारी आमदनी भी ज्यादा होती है इसलिए अगर बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी या डायस्पोरा इन यूट्यूबर्स का मवाद देख रहे हैं तो उन यूट्यूबर्स की कमाई भी काफ़ी ज़्यादा होती है चैलेंजेस सिर्फ प्लेटफॉर्म और मोनिटाइजेशन तक महदूद नहीं बल्कि राय की आज़ादी और हुकूमती पॉलिसियाँ भी इसमें अहम किरदार अदा करती हैं Also it... ये नहायत मुतहर और बयानी के हवाले से बहुत असर अंगेज है मगर मैं ये भी महसूस करती हूँ की पॉलिसी के मामले में ये गैर यकी और गैर मुस्कम रास्ते पर गामजन है policy... ने इलेक्ट्रॉनिक जराइम की रोकथाम के कानून में तरमीम करते हुए सेक्शन ट्वेंटी सिक्स ए शामिल किया है जो झूठी मालूम के फैलाओ ऐसी मुतल है जिसकी सजा तीन साल कैद और दो मिलियन रूपए जुर्माना तक हो सकती है कंटेंट क्रिएटर बूम देही इलाकों में भी खुवान को डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर रोजगार के नए मौके दे रहा है लेकिन इस सनत में खुतान को और भी संगीन चैलेंजेस का सामना है For many women. जैसे ही खातन पहचान बनाने लगती हैं, वो डॉक्सिंग बदनामी की मुनसिमहिमत और डीप फेक पोर्नोग्राफी का निशाना बन जाती हैं। बगैर तहफ़ के किसी को बाख्तियार बनाना वाकई पाएदार नहीं होता really अब सवाल ये है कि ऐसे गैर यकीनी माहौल में उभरते हुए कंटेंट क्रिएटर्स क्या करें अपने हुकूक जानें और खुद को डिजिटल हिफाजती औजारों से लेस करें खतरा को समझें, मगर उन्हें अपने आप को खामोशी पर मजबूर ना करने दें। आपको मालूम होना चाहिए कि आपका मवाद अहम है तो नाजरीन पाकिस्तान में कंटेंट क्रिएशन की मैशत फरोख्त तो यकीन पा रही है मगर इसे संगीन चैलेंजेस का सामना भी है डिजिटल क्रिएटर्स को कामयाबी सेंसरशिप और हिफाजत के दरमियान एक ऐसा तोज़न कायम रखना पड़ता है जहाँ एक क्लिक किसी ऐसी सूरत हाल को जन्म दे सकता है जो उनके तखलीकी मवाद पर कदगन का बायस बनने के साथ साथ इनके लिए जानी व माली खतरा का सबब भी बन सकती है आज की इस वीडियो में बस इतना ही उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आप पाकिस्तान समेत आलमी इकतसदी उमूर को नए और दिलचस्प जावियों से जानने में दिलचस्पी रखते हैं तो हमारी प्ले में मौजूद दीगर वीडियो ज़रूर देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और आप इस मौजू के हवाले से भी अपनी राय कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं और एक तमीरी मुकालमे के साथ अपनी हमारी और दीगर सार्फी की मालूम में इजाफा कर सकते हैं अभी के लिए मुझे इरफान आफ्ताब और हमारी पूरी टीम को इजाजत दीजिए बहुत जल्द आपसे अगली वीडियो में मुलाकात होगी